सारे कान में आज बगीचे में घूमे कि कान में कोई ले खेतों में तू ना खोटा तो यार साग वाग साथ बहुत खोटे। अरे बहुत तरी क्या हो भैया ये क्या हो भैया घर सब्जी में बनाएगा तो साग खोटे थे। साग खोटे वो तो सही है लेकिन खेतवा क्या करे भैया? भैया क्यों भी वो साग खोटे मतलब है। साग खोटे मतलब है? हाँ। निकल जाओ ले खेतों की निकल जाओ। कहो भैया तार में क्या खेतवा हो? हमने प्यार से बचा कर दे तो तार खेतवा क्या करे भैया? खेतवा हमारे भाग जाए तो भाग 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 सर भाग भाग।